Good morning, students. My name is Yogendra Kumar, lecturer from Department of Mechanical Engineering, University Polytechnic, GLE University, Mathura. Students, today we will discuss about the most important topic of machine design, that is power screw. You know that we are using various types of screws in our mechanical engineering or in our design system. But basically we want to such type of mechanical system or such type of mechanical screws which can use to rotate the power from one place to another place, and also known as we can convert the rotary motion into linear motion or in linear motion into rotary motion by means of screw. And also we can transfer the power, we can transfer the load from one place to another place by means of this type of screw. Okay, so what do you mean by power screw? Power screw is a mechanical device which used for converting rotary motion into linear motion and also used for the transmission of power from one place to another place. Okay, these type of power screws are also known as ट्रांसलेशनल कि हम किसी एक पावर को एक जगह से दूसरी जगह हम प्लेस करना चाहते हैं तो हम उसके लिए क्या करते हैं, पावर स्क्रूज का यूज करते हैं। जैसे कि इसका बेस्ट एग्जांपल आप लोग देख पाओगे कि जो पावर स्क्रू का यूज जो होता है वो होता है आपका या तो लीड स्क्रू में, लीड पर्सन का जो लीड स्क्रू होता है उसमें, या आप लोग इसका एक और एग्जाम्पल देखेंगे तो होता है स्क्रू जैक। जनरली हम लोग जो इसका यूज करते हैं वो इन दो जगह पर मोस्टली करते हैं, और इनका जो ओरिजिन है वो भी यहीं से आया। ओके, सो आई हैव टू डिफाइन दिस पावर स्क्रू, अ मैकेनिकल डिवाइस यूज्ड फॉर convert the rotary motion into linear motion for power transmission. Okay, for power transmission, the power screw is also called as translational screw, or we can say power screws is also known as translation screw. The next topic of power screw is this, applications of power screw. So where we have to apply these type of power screws, so there are various place applications of power screw. So number one is that to raise the load. Number two is for accurate power transmission. Third number is to change a
the motion or the speed, or also to clamp the workpiece. And last application of these type of screws is known as to load on a specimen. So actually these are the general applications for power screw to raise the load. लोड को उठाने के लिए या लोड को लोड करने के लिए, दोनों ही जगह इसका पावर स्क्रू यूज होता है. तो ये आप लोग इसका देखेंगे, इसका जो बेस्ट एप्लीकेशन है दैट इज इन स्क्रू जैक. स्क्रू जैक में हम लोग इसका यूज जनरली देखते हैं. ठीक है, दूसरा इसका आता है टू एक्यूरेट पावर ट्रांसमिशन. एक्यूरेट पावर ट्रांसमिशन generally this type of application is used in lathe machine. So lead screw of a lathe machine, lead screw of a lathe machine. Number third, to clamp the workpiece. To clamp the workpiece मतलब workpiece को hold करने के लिए, जैसे सकते हैं इसे, to hold the workpiece ले सकते हैं. तो ये आपने देखा होगा कहीं पे wrench vise जो होती है आपकी, उसमें हम लोग बाय मींस ऑफ स्क्रू हम क्या करते हैं उसको टाइट और लूज करते हैं. तो यहां भी हम इसका यूज करते हैं वर्कपीस को क्लैंप करने के लिए. और टू लोड ऑन अ स्पेसिमेन, किसी स्पेसिमेन पे हमें लोड टेस्टिंग करनी है, लोड डालना है, चाहे वो हमें उसमें टेंसाइल लोड डालना हो या कंप्रेसिव लोड डालना हो. तो सच टाइप ऑफ लोडिंग यू कैन सी इन यूटीएम, यूनिवर्सल टेस्टिंग मशीन. So these are the applications of power screw जहां हमें power screw का generally use करना होता है. अब बात करेंगे power screw में जो main component है वो क्या क्या हो सकते हैं. देखिए power screw में जो हमारे main component होते हैं, there are two main component in a power screw. Main components of power screw or in power screw. So number one is screw and number two is nut. Perfectly हम बात करें तो जो हमारा assembly होती है वो दो चीजों की होती है, तो screw की या nut की power screw के केस में. तो screw का मैं यदि design देखता हूं तो कुछ इस तरीके का होता है. ये हमने एक कोई सिलिंड्रिकल रॉड ले लिया और उस पर हमने एक थ्रेड कटिंग कर दिया. तो ये हो सकता है कि आपका स्क्वायर थ्रेड हो या ट्रेपेजियल थ्रेड हो, ठीक है, या एक पे थ्रेड हो. तो थ्रेड का हम टाइप बात करेंगे बाद में कि हम किस टाइप का थ्रेड यूज करते हैं पावर स्क्रूज में और कहां कहां कौन सी थ्रेड यूज होती है, इसके लिए भी बात करेंगे भी. तो हमारा जो मेन कंपोनेंट होता है, पहला तो हमारा होता है स्क्रू, ये हमारा स्क्रू हो गया. और दूसरा होता है जो इसके ऊपर माउंट करेगा, जो इससे अटैच रहेगा, दैट इज नट. ये जो हमने अभी बनाया है इसके ऊपर, दैट इज नट. तो देखिए हमारे पास स्क्रू और नट के जो मोशन है उसके अकॉर्डिंग इसके एप्लीकेशंस भी है ना.
कि हमारा कौन सी चीज मोशन करेगी, कौन सी चीज स्टेशनरी रहेगी, उसके अकॉर्डिंग उसके एप्लीकेशन भी है। ठीक है, तो देखिए मैं बात करता हूँ इसी चीज टेम के अकॉर्डिंग। कि मान लीजिए मैं ले लेता हूं कि हमारा सबसे पहला पार्ट है क्या, स्क्रू, और दूसरा पार्ट क्या है मेरा, नट, है ना। तो यदि हम बात करें ऑपरेशन वन की, यदि मेरा स्क्रू मूवमेंट कर रहा है और नट मेरा फिक्स है, यदि मेरा स्क्रू मूवमेंट कर रहा है और नट मेरा फिक्स है, तो उसका जो एप्लीकेशन होगा वो कहां होता है, ऐसे केस का एप्लीकेशन कहां होता है, जहां हमारा स्क्रू मोशन करता है और हमारा जो नट है वो स्टेशनरी रहता है, तो ऐसा हमारा कहां होता है, ऐसा जनरली आपको देखने को मिलेगा स्क्रू जैक। जहां हम लोग क्या करते हैं, स्क्रू को मूवमेंट देते हैं और हमारा नट जो होता है वो एक जगह स्थिर रहता है, उसमें आपका मोशन नहीं होता। ठीक है, या कह सकते हो कि इस तरीके का जो मोशन हम जो बात करते हैं कि जहां हमें क्या करना है, अपना फिक्स करना है स्क्रू को, या स्क्रू को हमें अपना बनाए रखना एक जगह पर, तो ऐसा हम लोग स्क्रू जैक में भी कर सकते हैं, ऐसी बात नहीं है। दूसरा हमारा होता है कि हमें यदि स्क्रू को फिक्स करना हो, स्क्रू को हमें फिक्स करना हो और नट को हमें रोटेशन देना हो, नट को हमें मूवमेंट देना हो, तो ऐसा जनरली आप लोग देख सकते हो कि जब हमारा लीड स्क्रू लगा होता है लेथ मशीन पे, है ना, लेथ मशीन क्या करते हैं हम, लेथ मशीन पे हमारा जो कैरेज है उसको प्रॉपरली एक डायरेक्शन देने के लिए, उसका अलाइनमेंट बनाए रखने के लिए गाइड भी हमारे पास है, मगर एक और डिवाइस है कि हम उसे रोटेट करा सके, चला सके एक जगह पर, उसे मूवमेंट दे सके, तो उसके लिए हम यूज करते हैं वहां पर हाफ नट। और हाफ नट का करेक्शन जो हमारा होता है कहीं ना कहीं वो किससे होता है, लीड स्क्रू से होता है, लीड स्क्रू पे वो आपका रोटेशन करता है, मतलब चलता है इस पर, तो ये हमारा काम होता है, वर्केशन ये होता है हमारा लीड स्क्रू। सो ये हमारे पास जो एप्लीकेशन है पावर स्क्रू के, या हमारे पास जो कंपोनेंट है पावर स्क्रू के, उसको हम शायद एक परफेक्ट तरीके से समझ गए होंगे। दूसरा, अब बात करते हैं इस पावर स्क्रू में उसके कुछ मेन जो उसके नोमेनक्लेचर्स हैं, है ना। तो नोमेनक्लेचर्स में देखिए, ये जो पावर स्क्रू आप देख रहे हो, इस पावर स्क्रू में जो मेन चीज है वो क्या है, वो है इसका डायमीटर। तो यहां इसको डिफाइन करने के लिए या बताने के लिए हम लोग इसके कुछ कंपोनेंट है उसको ध्यान रखते हैं, जैसे कि सबसे पहला क्या है, इसका मिनिमम डायमीटर डी मिनिमम, एक होता है इसका मैक्सिमम डायमीटर या मेजर डायमीटर जिसको बोलते हैं डी मैक्सिमम, और एक होता है एवरेज या मीन डायमीटर। ठीक है, जनरली इन दोनों का जो एवरेज होगा डी मैक्स और डी मीन का, उसे हम बोलते हैं डी मीन। ओके, और एक थ्रेड से दूसरे थ्रेड के करस्पोंडेंस पॉइंट की जो डिस्टेंस होती है उसे हम बोलते हैं पिच। तो जनरली हमारा जो स्क्रू जैक होता है या स्क्रू होते हैं, उन स्क्रू में यदि हमारा सिंगल थ्रेडेड स्क्रू है, या कह सकते हैं कि आपका ऐसे स्क्रू है जिसमें इसमें आपका एक रोटेशन चलने पर वो एक पिच एमएम आगे बढ़ता है, है ना, तो वो एक रोटेशन चलने पर जब आगे बढ़ रहा है ना, तो वो जो डिस्टेंस होती है वो डिस्टेंस कहलाती है इसकी लीड। ओके, जो कि जनरली सिंगल थ्रेडेड स्क्रू में पिच के इक्वल होती है, जबकि ऐसा क्या होता है कि मल्टी थ्रेडेड स्क्रू जो हमारे होते हैं, जिसमें मतलब कि एक रोटेशन में हमारा जो स्क्रू है वो दो पिच या तीन पिच मूवमेंट दे देता है, तो इसका मतलब क्या होता है, मल्टी थ्रेडेड स्क्रू होते हैं जिनमें आपका यदि दो दो पिच के इक्वल चल रहा है तो वो आपका डबल स्टार थ्रेड हो गया, यदि तीन पिच के इक्वल चल रहा है तो वो ट्रिपल स्टार थ्रेड हो गया। इस तरीके से हमारे मल्टी थ्रेडेड स्क्रू भी होते हैं,
थैंक यू एवरी वन फॉर दिस क्लास. नेक्स्ट टॉपिक जो इसका होगा हम लोग वो आपको आगे बढ़ाएंगे. इसमें आपका एडवांटेज ऑफ थ्रेडेड स्क्रूज आएंगे. चलो मैं एडवांटेज इसमें डिस्कस कर देता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है. तो एडवांटेज में देखिए हमारे सबसे पहले एडवांटेज क्या है कि पावर स्क्रू जितने भी हमारे हैं, पावर स्क्रू हमारे पास जितने भी हैं, पावर स्क्रू सबसे बढ़िया एग्जाम्पल क्या है, लोड कैरिंग कैपेसिटी इनकी अच्छी होती है. लोड कैरिंग कैपेसिटी इज वेरी गुड. एडवांटेज बात करें कि पहला एडवांटेज क्या हो गया, लार्ज लोड कैरिंग, लार्ज लोड कैरिंग कैपेसिटी की, मतलब लोड कैरिंग कैपेसिटी उनकी होती है वो अच्छी होती है. दूसरा कॉम्पैक्ट इन डिजाइन, कि जो डिजाइन की है जो इनका हमें जगह चाहिए बहुत कम चाहिए होती है. तीसरा इनकी डिजाइन सिंपल होती है. चौथा इसमें होता है कि मैन्युफैक्चरिंग जो होती है आपकी थ्रेडेड स्क्रू की वो आपका नॉर्मली लेथ मशीन पर या मिलिंग मशीन पर हम लोग आराम से कर सकते हैं. जनरली जो स्क्वायर थ्रेडर होती हैं उनको हम लेथ मशीन पर टर्न करके बनाते हैं, जो हमारी ट्रेपेजियल थ्रेड्स होती हैं उनको हम लोग मिलिंग मशीन पर बनाते हैं. ओके अगला आपका है इट कैन प्रोवाइड लार्ज मैकेनिकल एडवांटेज. मैकेनिकल एडवांटेज इनका बहुत अच्छा होता है, मतलब मैकेनिकल एडवांटेज मींस फोर्स और एफर्ट का जो रेशियो है वो बहुत अच्छा होता है. लोड और एफर्ट का जो रेशियो होता है बहुत अच्छा होता है, मतलब मिनिमम एफर्ट में हम लोग मैक्सिमम लोड यहाँ से रेज या लिफ्ट या कुछ भी कर सकते हैं ना, उठा सकते हैं. तीसरा नेक्स्ट हमारा एग्जांपल इसका जो एडवांटेज है वो ये है कि इसको प्रिसाइजली कंट्रोल किया जा सकता है, क्योंकि इसमें थ्रेड्स होती हैं तो नंबर ऑफ थ्रेड का कितना रोटेशन चाहिए हम उसके अकॉर्डिंग क्या कर सकते हैं, उसको प्रिसाइजली कंट्रोल कर सकते हैं. और इसमें कोई हमें ज्यादा परेशानी नहीं होती है. जनरली इसका यूज इसीलिए क्या करते हैं, मशीन टूल जहां पर हम जो ऐसे टूल मशीन टूल यूज करते हैं यहां पर हमें प्रिसाइजली वर्किंग करनी है वहां के लिए हम इसका पावर स्क्रू का यूज करते हैं. जैसे कि आपने देखा होगा पावर स्क्रू का यूज आपका जो सेपर मशीन है, प्लानर मशीन है, वहां भी होता है. मतलब उसको बेड को ऊपर नीचे करने के लिए भी वहां पर जो स्क्रू लगा हुआ है ना, लिफ्टिंग स्क्रू लगा हुआ है, वो भी एक आपका पावर स्क्रू ही है, कुछ और अलग से नहीं है. वर्कपीस को उठाने के लिए, क्लैंप करने के लिए, ये सब के लिए भी पावर स्क्रू का यूज हो रहा है. ठीक है. दूसरा इनकी जो कॉस्ट होती है वो ज्यादा इतनी महंगी नहीं होती है. दूसरा ये आपका जो रिलायबिलिटी होती है अच्छी होती है, और ये स्मूथ होते हैं काम करने में, है ना. तो स्मूथ होंगे तो क्या होगा, नॉइजलेस रहेंगे, है ना, और बिना किसी सर्विसिंग के ये एक लंबे समय तक काम कर सकते हैं, बिना किसी मेंटेनेंस के लंबे समय तक काम कर सकते हैं. और इनको डिजाइन किया जा सकता है इनके अकॉर्डिंग, या तो हम चाहें तो इनको ओवरहॉलिंग वॉलिंग के अकॉर्डिंग डिजाइन कर सकते हैं, या चाहें तो हम इनको अपना सेल्फ लॉकिंग के अकॉर्डिंग भी डिजाइन कर सकते हैं. जैसे कि आपने सेल्फ लॉकिंग का मतलब क्या है कि आपका कोई भी स्क्रू, यदि जैसे कि स्क्रू जैक पे आप लोड लगाओ, जब तक आप उसे एफर्ट नहीं दोगे तब तक वो मोशन नहीं करेगा, है ना. एफर्ट आपने जीरो रखा तो मोशन नहीं करेगा. इसका मतलब क्या है, लोड से उसमें मोशन नहीं आने वाला, जो मोशन में आएगा वो एफर्ट से ही आएगा. इट मींस वो सेल्फ लॉकिंग स्क्रूज है ना, ऑटोमेटिकली वो लॉक है. तो सच टाइप ऑफ मशीनिंग डिवाइसेज आर यूज्ड इन वेरियस फील्ड और इन वेरियस एप्लीकेशंस. ठीक है. सो थैंक यू क्लास फॉर टुडे. हम नेक्स्ट क्लास में आपको पावर स्क्रू के बारे में और आगे ले जाएंगे कि इसके कौन कौन से इसमें थ्रेड यूज करते हैं हम लोग, थ्रेड के फॉर्म क्या होते हैं, कौन से थ्रेड का कितना एंगल होता है, ये सारी चीजें हम आगे नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे. थैंक यू.